तो पांचवो सवाल बाल मन के जवाब डॉक्टर कलाम के जेनु स्वाध्याय सोल्यूशन पेलो प्रश्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए पढ़े हुए से देखा हुआ ज्यादा याद रह जाता है क्यों तो देखे हुए दृश्य का चित्र मस्तिष्क में ज्यो का क्यों अंकित हो जाता है दूसरा पढ़ने से केवल मन में काल्पनिक चित्र बनता है कल्पना में वह सच्चाई नहीं होती जो यथार्थ में होती है इसलिए पढ़े हुए से देखा हुआ देर तक याद रह जाता है दूसरा भाषा के विषय में डॉक्टर कलाम ने क्या बताया तो डॉक्टर कलाम ने माध्यमिक शिक्षा की पढ़ाई मातृभाषा में की थी कॉलेज और आगे की शिक्षा में उनकी पढ़ाई का माध्यम अंग्रेजी भाषा थी कलाम के विचार से कॉलेज की पढ़ाई भी मातृभाषा के माध्यम से होनी चाहिए इसका कारण यह है कि विद्यार्थी अपनी मातृभाषा में ही सोचता है इसलिए मातृभाषा में ही अपनी बात आसानी से प्रकट कर सकता है फिर भी विश्व के दूसरे देशों से संपर्क कायम करने के लिए वे अंग्रेजी का ज्ञान आवश्यक मानते हैं। त्रिजु चिराग जैन ने डॉक्टर कलाम से क्या पूछा तो चिराग जैन ने पूछा कि आज देश के सामने सबसे बड़ी समस्या क्या है तो डॉक्टर कलाम ने उत्तर दिया कि भारत को सन 2020 तक एक विकसित राष्ट्र बनाना

સ્વાધ્યાય અભ્યાસની સમજૂતીના વિડીયો વિષય પ્રમાણે મટિરિયલ પરીક્ષા માટે અસાઇનમેન્ટ પરીક્ષાના પેપરો એકમ કસોટી સ્વ અધ્યયન પોથીની સમજૂતીના વિડીયો પ્લસ પીડીએફ આ બધું જ તમને વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની જે એપ્લિકેશન છે જે ગૂગલ પ્લે સ્ટોર કે જ્યાંથી તમે ગેમ ડાઉનલોડ કરી શકો છો તો ત્યાં જઈને આ એપ્લિકેશન તમારે ડાઉનલોડ કરવી બરાબર અને આ પેજ ખુલ્લેમાં તમારો મોબાઈલ નંબર નાખો સેન્ડ ઓટીપી કરો चार आंकड़ा जुदा जुदा, जुदा पेड़ प्लान एग्जाम पेपर में राष्ट्र विकास में महिलाओं का क्या योगदान है तो भूमिका पुरुषों के समान ही है शैक्षिक और औद्योगिक प्रवृत्तियों में आज महिलाएं बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रही है सशस्त्र सेनाओं में भी पुरुषों के समान ही महिलाओं की भी नियुक्ति होती है देश की तीनों सेनाओं में पर्याप्त महिला अधिकारी है सेना के लिए विभिन्न उपकरण बनाने में भी महिलाएं काम कर रही है इस प्रकार राष्ट्र विकास में महिलाओं का बहुमूल्य योगदान है किसी भी देश के लिए सेना का महत्व है तो सेना किसी भी देश का अनिवार्य अंग है सेना शत्रुओं के आक्रमण से देश की रक्षा करती है देश में कहीं विद्रोह होने पर सेना उसे दबाती है देश में आतंकवादी घुस आए हो और पुलिस उनसे निपटने में सक्षम न हो तो सेना के जवान ही उनसे निपटते हैं। देश में कहीं भीषण बाढ़ या भूकंप आया हो तो सेना संकट में पड़े लोगों को सहायता करती है इस प्रकार बाहरी या भीतरी संकट में सेना ही देशवासियों की रक्षा करती है प्रश्न बे मुहावरों का अर्थ देखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए पहलू जी तोड़ मेहनत करना बहुत मेहनत करना वाक्य यह धंधा जमाने के लिए पिताजी ने जी तोड़ मेहनत की है विजु महारत हासिल करना, योग्यता प्राप्त करना हमें हर एक मुसीबत को जीतने में आवश्यक महारत हासिल कर लानी चाहिए रूपरेखा के आधार पर कहानी लिखिए। पहलू एक ब्राह्मण स्त्री नेवला पालना पानी भरने को बाहर जाना लौटने पर नेवले का खून से लथपथ मुंह देखना बच्चे की हत्या की शंका नेवले पर घड़ा टकना बच्चे को जिंदा पाना पासी एक मरा हुआ सांप पाना पछतावा सीख अविचार का परिणाम किसी गांव के बाहर स्वच्छ पानी का एक नाला बहता था नाले से थोड़ी दूरी पर ही एक घर था उसमें एक छोटा सा ब्राह्मण परिवार रहता था ब्राह्मण ब्राह्मणी और एक बच्चा ब्राह्मणी ने एक नेवला पाल रखा था नेवला जितना हट्टा कट्टा था उतना ही स्वाभा स्वामी भक्त भी था एक दिन ब्राह्मणी नाले से पानी भरने के लिए बाहर गई घर में उसका छोटा बच्चा अकेला था वह पालने में सो रहा था ब्राह्मणी ने नेवले को समझाया था कि वह बच्चे का ध्यान रखे। उसी समय एक सांप घर में घुस आया वह पालने में सोए हुए बच्चे की ओर जाने लगा नेवला सांप को देखते ही तेजी से दौड़ा और सांप पर टूट पड़ा सांप को मारकर वह घर से बाहर आया उसी समय ब्राह्मणी पानी भरकर लौटी उसने दूर से नेवले का खून से लथपथ मुंह देखा उसने सोचा कि उसकी गैर हाजिरी में नेवले ने उसके बच्चे को मार डाला है वह एकदम आपे से बाहर हो गई उसने पानी से भरा घड़ा नेवले पर पटका नेवला वही ढेर हो गया ब्राह्मणी जब घर में भीतर पहुंची तो उसने देखा कि उसका बच्चा चैन से सो रहा था उसके पालने के पास मरा हुआ सांप पड़ा था यह देखकर ब्राह्मणी सारी बात समझ गई આપને બાળક કો બચાને વાલે કો માર ડાલ અનુવાદ કીએ તો પેરેગ્રાફ અહીંયા આપવામાં જ આવેલો છે બરોબર તો એનો જવાબ જોઈએ આપણે આપણા માટે સંસારમાં સૌથી વધારે મૂલ્યવાન આપણું શરીર છે શરીર દ્વારા જ આપણે બધા કામ કરીએ છીએ માટે શરીર સ્વચ્છ રહેશે એ ખૂબ જરૂરી છે સ્વચ્છ રહે તે જરૂરી છે શરીરને સ્વચ્છ રાખવા માટે કસરત કરવી જરૂરી છે કસરતથી શરીર મજબૂત અને સુડોળ બને છે છે દરેક અંગમાં સ્ફૂર્તિ આવે શરીરમાં આળસ રહેતી નથી તો આ રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો સરસ મજાનું સોલ્યુશનની પીડીએફ તમારે જોતી હોય તો આ સ્વાધ્યાયની ક્યાંથી મળશે આપણી એપ્લિકેશનમાં તો તમારા મિત્રો દોસ્તોને ખાસ જાણ કરજો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરજો अं सुधी अस्तु जय हिंद जय जही भारत